फ्रेंड्स आप फ्रिज से असना होती तो केमती सफा करेंगे तो मुझे भिडियो सहज उपाय बतई जदि आपने भिडियो लास्ट पर्यंत देखुं तो जापर जे भिडियो को आम केमती सहज उपाय कम समय क्लीन कर कौन मुझे यूज करटा भी भिडियो पकई तो फास्ट जब आप भिडियो नुआ अच्छे तो सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को क्लिक कर जहाँफल आपको भिडियो सब नोटिफिकेशन आपखे जाए पहुँच। तो फ्रेंड्स आम फ्रिज सफा करने फास्ट फ्रिजटा को ओपन करनेली तापर फ्रिज रे जहाँ सब वेजिटेबल्स अच्छी जहाँ भी कोल्ड ड्रिंक्स टमाटो सॉस चिली सॉस जहाँ भी सब अच्छी सब बाहर करदे आग बाहर कर फ्रिजटा को फाइनाली आम सफा करनवा माने फ्रिजटार किसी जिनस ही रखानी तापर देखो मु केमिति कौन करी सफा आपण मानको देखेबी तो चलतु देखिया माने तल जो तलर बॉक्सटा भी मुझे बाहर करदेली फ्रिज्र सबू बाहर करदेली अलरेडी देखो केते मैला होगी पड़ी फ्रिज तो फास्ट मुझे कौन करी ना साधा पानी रे फास्ट कपड़ा बुड़े तो पोछी नेली फास्ट पोछी नेली जहाँफल जो अलिया फलिया पड़ी किसी रही तापर आमे देखिबा केमती कौन सफा करछे मु ऑलरेडी बाल्टी गोटे पानी पुरेकी रखी ही देछि मत जमती कि बेसी थर उठिकी जीवाको पड़िबनी देखो केते मैला लगी फ्रिज रे जो मैंने बहुत दिन धरी सफा करना एमती सफा करंतु। आजिकल तो फ्रिज रे पकेक एक्चुअली कभर मिललानी जो ऑनलाइन अवेलेबल रोचे से गुड़ाक प्लेट भाया प्राय कि नहीं आसिले पकईदेले बेसी असना हेनी भितरटा से ऊपर प्लेट गुड़ा काटिकी सफा करदे जेहेतु ये फ्रिज रे पड़नी तो आम एमती हाथ में सफा करदे तो देखो थरे मु सफा करदे पुणी आउे सर्फ पानी रे ताकू सफा कली देखो केते क्लीन हो गला चक चक पूरा जो मैंने मो चैनल रे नुआ अच्छा फास्ट चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे थी बेल आइकन को क्लिक करनी और जो मैंने मो फेसबुक फॉलोअर्स माने अच्छा जो मैंने नहांती वीडियो टी को देखुं फॉलो करना चैनल को तो सागरिका मिश्र फॉलो करनी सरला यहाँ हूँ जो वेजिटेबल तल सेक्शनटा सभा तल तार प्लेट गुड़ाक काढ़ी देती तो प्लेट को सफा करदेली भलसे मैंने गोटे बाल्टी पानी पूरा लगिगला फ्रिज सफा करते मैला होता एते मैला अल्प टिके मैला हेले सफा करदे सुविधा हम बहुत मैला हवा जाके रखिले माने या ये देखो आ भीतर केमता होती पूरा टमाटो फमाटो पची पाची काम व्यस्त एमती तरतर जहाँ जी सफा हुए बाकी भलसे सफा हो पारे ना तो एमती होती अवस्था यहाँ एक्चुअली मो शाशुघर वीडियो शाशुघर यहाँ फ्रिज मु सफा करी देखो सरीगला सफा तापर मु सबू जिनस जो जहाँ थिला वेजिटेबल्स वगैरह सबू साइज रे पूरा जो जहाँ अच्छे मुझे रखीदेली यहाँ जेहेतु सफा करी धोई नी तो पुणी आउे धोईदेली धोईदेला कौन कले रखीदे आपण मैंने सर्फ हो कि लिक्विड हो कि जो कौन कहले कोलिन स्प्रेयर एगुड़ाक यूज करना आपण मैंने सफा करदे फ्रिजटा को किसी असुविधा ना आपण मैंने जमी सुइटेबल होती करंतु देखो सब जिनस साइज रे रखीदेली फ्रिजटा को फाइनाली बंद करके नहीं सफा करी आप ऑन करके सफा करेंगे केबे भी माने स्विच चलती फ्रिज चलती आउ देखो मोर केते सुंदर भाई मैं रखदेली तो यहाँ थी मोर फ्रिज सफा वीडियो मु फ्रिज सफा करके पूरा टायर्ड हो गले देखो झाड़े पूरा ओदा एत गरम होची मुझे चल टिके रेस्ट नेबी आपण मैंने जो मैंने वीडियो नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलें फॉलो करदे चैनल को
ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଉ କେଉଁ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଆଣିବାର ଅଛି ଜଣେ କମେଣ୍ଟ ଦେଇଥିଲେ ବ୍ୟାଙ୍ଗଲ୍ସ କଲେକ୍ସନ୍, ସେଇଟା ବି ମୁଁ କାଲିକି ଆଣିବି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଦେଖୁଥାନ୍ତୁ, ଏନ୍ଜୟ କରିଥାନ୍ତୁ, ଆପଣ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସର୍କଲ୍ରେ ସେୟାର କରନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୁହନ୍ତୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ଆପଣମାନଙ୍କ ଷ୍ଟୋରି ବଗେରାରେ ବି ଦେଇପାରିବେ ମୋ ଭିଡ଼ିଓକୁ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ରହୁଛି, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।